दोस्तों फाइनली नॉइस की तरफ से लेटेस्ट वॉच अनाउंस्ड हो चुकी है जो कि 6 जनवरी को लॉन्च होगा ऑन फ्लिपकार्ट। वहीं अगर मैं इसकी मॉडल की बात करूँ तो कैलिबर बज़ होने वाला है। एंड दोस्तों जो इसकी प्राइस होने वाली है वो काफ़ी ज़्यादा ही टक्कर की होने वाली है जो कि 1500 की है। एंड दोस्तों ये प्राइस लॉन्चिंग प्राइस होने वाली है। साथ ही साथ आपको डिफरेंट कलर ऑप्शन देखने को मिलेगा जो कि मिडनाइट ब्लू, रोज पिंक, जेट ब्लैक एंड ऑलिव ग्रीन देखने को मिलेगा। वहीं अगर मैं इसकी स्पेसिफिकेशन की बात करूं तो आपको इसमें TFT डिस्प्ले देखने को मिलेगा जिसकी साइज अगर मैं बता दूं तो 1.69 इंचेस है। एंड वहीं आपको इसमें 500 नीट्स एंड रेजोल्यूशन की बात करूँ तो 240:280 का पिक्सल आपको देखने को मिलेगा। साथ ही साथ आपको इसमें काफ़ी सारे रिमाइंडर हैं। वहीं कुछ हाईलाइट रिमाइंडर की बात करूँ तो आप इसमें क्लॉक सेट कर सकते हो, टाइमर सेट कर सकते हो, आप रिमाइंडर सेट कर सकते हो एंड जस्ट लाइक स्टॉप वॉच टाइप का भी आप रिमाइंडर सेट कर सकते हो। एंड इसमें एक लेटेस्ट अपडेट है दोस्तों, इसमें आपको स्टॉक का भी अपडेट मिलेगा। साथ ही साथ इसकी जो बैटरी बैकअप है वो काफ़ी बेस्ट है। वहीं अगर मैं इसकी कॉलिंग सिंकिंग की बात करूं तो वो काफ़ी एडवांस्ड है। बाकी दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यार वीडियो को लाइक नहीं किया वीडियो को लाइक करो, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर डालो एंड कमेंट में बताओ कि इस वॉच के लिए आप कितना एक्साइटेड हो। हालांकि दोस्तों मैं काफ़ी ज़्यादा ही एक्साइटेड हूँ क्योंकि 1500 में ऐसा कोई भी ब्रांड आपको फीचर्स एंड स्पेसिफिकेशन प्रोवाइड नहीं कर रहा है। वहीं दोस्तों अगर मैं इसकी क्वालिटी की बात करूँ तो काफ़ी बेहतर है। साथ ही साथ जो इसकी ब्लूटूथ कॉलिंग है यार काफ़ी एडवांस दिया गया है जो कि एक हैसल फ्री है। एंड जो इसकी जो कनेक्टिविटी वो काफ़ी एडवांस्ड है। वहीं दोस्तों आप कॉल से डायरेक्ट डायल पैड पे क्विकली जा सकते हो। एंड दोस्तों जो इसके अंदर का जो नंबरिंग सेट करने का ऑप्शन है वो आप 10 तक सेट कर सकते हो, जो कि अप टू 10 रिसेंट कॉल लॉग सेट कर सकते हो। साथ ही साथ आप इसमें काफ़ी सारे हेल्थ लाइफ के रिगार्डिंग मॉनिटरिंग फीचर्स देख सकते हो लाइक हार्ट रेट, SpO2, स्लीप मॉनिटर, स्ट्रेस एंड फीमेल्स के रिगार्डिंग काफ़ी सारे मॉनिटरिंग फीचर्स अवेलेबल है। मतलब कि यार लिटरली में एक परफेक्ट वॉच इसे ही कहा जाता है। अगर मैं इसकी स्ट्रिप की बात करूँ तो वो भी एकदम जो वॉच है उससे कनेक्ट है, यानी कि नो गैप, जो कि एक काफ़ी ज़्यादा खूबसूरती को इन्हांस करती है। यार अगर मैं इसकी बैकअप की बात करूँ तो अगर आप नॉर्मल यूज़ करते हो, आप एक नॉर्मल यूज़र हो तो आपको इसमें 7 डेज़ का बैकअप देखने को मिलता है। वहीं आप अगर हैविली यूज़ करते हो काफ़ी ज़्यादा तो आपको 1 दिन का बैकअप देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों जो नॉइस फिट का एप्लीकेशन है वो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ होने वाला है, यानी कि अपडेटेड होने वाला है एंड लेटेस्ट होने वाला है। दोस्तों इस वॉच की 3 हाईलाइट जो कि इसकी काफ़ी ही स्ट्रॉन्ग स्पेसिफिकेशन बनाती है एंड प्राइस रेंज वो भी आगे बताऊंगा। वहीं दोस्तों अगर मैं स्पोर्ट्स मोड की बात करूं तो यार काफ़ी ज़्यादा ही देता है, जो कि आप इजीली काफ़ी चीज़ों को मॉनिटर कर सकते हो। वहीं आपको 100+ स्पोर्ट्स मोड देखने को मिलता है, वो भी डिफरेंट। यार अगर मैं 3 हाईलाइट की बात करूँ तो इसका प्राइस रेंज, इस प्राइस पे आपको कोई भी अदर ब्रांड इतनी स्पेसिफिकेशन प्रोवाइड नहीं करती है, जो कि आपको 7 डेज़ का बैटरी बैकअप, 100+ स्पोर्ट्स मोड, एक बेहतर TFT डिस्प्ले एंड ओवरऑल इसकी ब्लूटूथ कॉलिंग क्वालिटी, इनहांस फीचर्स एंड क्या चाहिए। एंड जो इसकी स्ट्रिप है वो भी काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत, ओवरऑल वॉच काफ़ी ही खूबसूरत है। एंड दोस्तों आई थॉट ये एकदम मस्ट है कि इसे बाई करना चाहिए। एंड आपका क्या मानना है आप कमेंट में जरूर बताओ। फिलहाल के लिए बस उम्मीद है कि वीडियो को पसंद आएगा। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करो चैनल को सब्सक्राइब करो। तब तक के लिए हंसते रहो, मुस्कुराते रहो।